हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। आई होप आप सभी घर में सेफ होंगे और मम्मी पापा का कहना मान रहे होंगे। आज मैं आपको सिखाऊंगी प्रोनाउंसिएशन ऑफ वोवल्स। वोवल्स हमारे 5 होते हैं: अ, ई, आई, ओ और यू। आप सभी ने A to Z फोनिक साउंड तो जरूर सीखे होंगे बच्चों, ठीक है। आज हम बात करेंगे ए वोवल के सभी उच्चारण की, प्रोनाउंसिएशन की, कि हम ए को किस किस फोनिक साउंड से बुला सकते हैं। अकेले ए वोवल को 5 टाइप से बोला जाता है। जैसे देखिए यहाँ पर आ को हम आ फोनिक साउंड से बोलेंगे, आ की जिसमें साउंड आए। से देखिए सी, अ, आर, का, र, कार, आ की फोनिक साउंड आई ना। डब्लू, अ, आर, वार, वार, वार मीन्स युद्ध, आ की साउंड आई। एफ, अ, आर, फार, फार मीन्स दूर। जे, ए, आर, जार, जार मीन्स मर्तबान, कोई भी मिट्टी का घड़ा, कोई भी जार लंबा सा, हम उसे जार बोलते हैं। एस, टी, अ, आर, स्टार, स्टार मीन्स तारा। ए, आर, ई, आर, आर मीन्स है या हो। आपने सुना होगा जब आपके घर में मेहमान आते हैं तो वो आपसे पूछते हैं हाउ आर यू, या आप ब्रदर सिस्टर दोनों से पूछते हैं हाउ आर यू, तो आप लोग क्या कहते हो? वी आर फाइन, हम ठीक हैं, यही बोलते हो ना। तो ये वही आर है। सेकंड अ की फोनिक साउंड है ए एन, एन, ए की साउंड आ रही है। जैसे एफ ए एन, एफ की फोनिक साउंड होती है फै, फै के साथ हमने लगा दिया ए और न, फैन, फैन मीन्स पंखा। सी ए एन, कैन, कैन मीन्स होता है सकना या सत्ता, मतलब परमिशन लेने के लिए। जैसे आप लोग स्कूल में जब होते हो तब आप लोग पूछते हो मैम कैन आई कम, पूछते हो ना, ये वही कहना है आप जब अपने किसी बड़े से किसी चीज की परमिशन लेते हो। एम ए एन, मैन, मैन मीन्स आदमी। इन सभी में आई ए की साउंड। फिर है ए टी, एट, सी ए टी, सी की फोनिक साउंड कै, ए टे, कैट, कैट मीन्स बिल्ली। बी ए टी, बैट, बैट मीन्स बल्ला। एच अ टी, हैट, हैट मीन्स टोपी। बी अ एन डी, बैंड, यहां हमारा ए एन बीच में आया है, ए हमारा मिडल में है, तो बी की हमारी फोनिक साउंड होती है बै। यहाँ ए के लिए हम यहाँ पे 2 मात्राएं लगा देंगे, हमने यहाँ पे देखी थी ना। और हल्की सी नै की साउंड है तो नै के लिए ये बिंदी, और डी की फोनिक साउंड होती है ड, तो ये हमारा क्या बना? बैंड, बैंड। इस तरह से आप सभी फोनिक साउंड को जोड़ के वर्ड बोल सकते हो। एल अ एन डी, लैंड, लैंड मीन्स भूमि। एस अ एन डी, सैंड, सैंड मीन्स रेत, जो मिट्टी होती है ना जिससे हम लोग कभी कभी खेलते हैं, वही सैंड। थर्ड ए की फोनिक साउंड होती है अ, और इसमें हल्की सी य की आवाज आती है। देखो आप, डी
अ आर ई, इसे हम बोलेंगे डेयर। देखो ड से ये हमने लिख लिया, डी की फोनिक साउंड डा, फिर आई ए आर और ई, यहाँ पर इसकी फोनिक साउंड है ए और य, तो हम लिखेंगे य, और ये आर की फोनिक साउंड होती है हमारी र, तो ये बन गया डे य र। तो हमारा वर्ड क्या बोला जाएगा, डे य र, डेयर। डेयर मीन्स साहसी। ऐसे ही एम ए आर ई, मेयर, यहाँ ए और य की साउंड आ रही है, ये मेयर। मेयर मीन्स घोड़ी, हॉर्स मीन्स घोड़ा होता है, और मेयर मीन्स घोड़ी होती है। केयर, सी अ आर ई, केयर। केयर मीन्स परवाह। जब आप लोग बच्चों खेल रहे होते हो भूखे प्यासे, मम्मी आपकी केयर करती है ना, कहती है ना बच्चों खाना खा लो, वो होती है केयर, परवाह करना, जो आपकी मम्मी आपके लिए करती है। एफ ए आर ई, फेयर। फेयर मीन्स किराया। किराया, जब आप लोग बस में ट्रैवल करते हो, ट्रेन में ट्रैवल करते हो, आप लोग टिकट खरीदते हो ना, ये वही फेयर है। डब्ल्यू अ आर ई, वेयर। वेयर मीन्स बर्तन। एस एच अ आर ई, बच्चों आपने याद किया होगा कि एस एच की फोनिक साउंड होती है श, और इसके साथ ये हम लगा देंगे ए य र, तो ये क्या बन गया, शेयर। शेयर, शेयर मीन्स हिस्सा बांटना। जैसे आप अपना लंच बॉक्स शेयर करते हो, आप अपने टॉय शेयर करते हो अपनी छोटी बहन के साथ, अपने छोटे भाई के साथ, तो उसे बोलते हैं हम शेयर, शेयर करना। फोर्थ ए की फोनिक साउंड होती है ए। एक तो नॉर्मल ए की मात्रा, ठीक है, एक ए होता है कि यहाँ पर हम लॉन्ग साउंड लेके जाते हैं, लंबी साउंड। देखिए कहाँ पर लंबी साउंड आएगी, आप वो रूल थोड़ा सा देख लीजिए, छोटा सा रूल है, इजीली याद हो जाएगा आपको। यदि ए के आगे आपका वर्ड है, वर्ड में अगर ए लिखा हुआ है, उसके आगे अगर वाई है या आई है, सिर्फ दो वर्ड्स आप याद कर लीजिए, वाई और आई है, तो ए का जो आपका उच्चारण है वो लंबा हो जाएगा, उसकी प्रोनाउंसिएशन आप थोड़ी सी लंबी करेंगे। जैसे पी ए वाई, पे, आप इसे पे नहीं बोलेंगे, आप इसे बोलेंगे पे, थोड़ी सी लंबी साउंड। पे का मतलब होता है वेतन। जो आपके पापा, जब आपके पापा को जो सैलरी मिलती है उसे हम हिंदी में वेतन बोलते हैं। एस अ वाई, से मीन्स कहना। डी अ वाई, डे, डे मीन्स दिन। पी एल अ वाई, प ले, प्ले, प्ले मीन्स खेलना। एस टी अ वाई, स टे, स्टे, स्टे मीन्स ठहरना। सी एल अ वाई, क्ले, क और ये ले, क्ले। क्ले मीन्स मिट्टी। आपके पास ये वाला टॉय होगा भी, आप इससे तरह तरह के फ्लावर्स कुछ कुछ बनाते हैं ना, ये वही क्ले है जिससे आप लोग बच्चों खेलते हो। अब यहाँ पर देखिए बेटा, यहाँ पर आगे आई, आई वाला रूल है, एम अ आई एन, मेन। ये थे हमारे वाई वाला रूल, और इसमें है हमारा आई वाला रूल, तो इसे हम बोलेंगे मेन। इसे मैन नहीं बोलेंगे, ध्यान रखना, इसे बोलेंगे मेन, थोड़ी सी लंबी साउंड। मेन का मतलब होता है मुख्य। मुख्य जैसे स्कूल में आपके सभी तो टीचर्स होते हैं,
मेड होती है, लेकिन मुख्य कौन होता है? आपके स्कूल का प्रिंसिपल। जैसे आपके घर का मुखिया कौन हुआ? आपके पापा। ब्रेन, BRAIN। ब, बी की फोनिक साउंड होती है ब, रे, न। यहां देखिए, मैं आपको लिख के भी बता देती हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। ब और फिर ये र, एक ही मात्रा, यहां ब रे, रे और ना, तो हम इसे बोलेंगे ब्रेन। ब्रेन मीन्स आपका दिमाग। ERAIN। रेन, ट्रेन, आप इसे ऐसे पढ़ेंगे ट्रेन। ट्रेन मीन्स रेलगाड़ी, छुक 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 होती है ना, जिसमें आप लोग जाते हो नानी के घर, वही। अब स्टूडेंट, ये तो आपकी थी थोड़ी सी लॉन्ग साउंड, ठीक है। अब स्टूडेंट, एक छोटा सा रूल हो रहा है इसी का। यदि ए के आगे, ए मतलब अगर आपके वर्ड में ए है और उस वर्ड के आगे कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट आपको पता है ना, CDFG, मतलब AEIOU, 5 वोवल्स को छोड़कर बाकी सभी हमारे कॉन्सोनेंट होते हैं। वो अगर कॉन्सोनेंट आ जाए और उसके बाद अगर ई हो, तो हमारा जो ए है ना, वो नॉर्मल बोलेंगे, बिल्कुल नॉर्मल, कोई लॉन्ग साउंड नहीं, कोई लंबी नहीं। जैसे CAGE, केज, इसे हम केज नहीं बोलेंगे, इनकी तरह लंबी साउंड नहीं बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे नॉर्मल। देखिए यहां पर आपका ए वर्ड आ गया और ये आपका कॉन्सोनेंट है, जी आपका कॉन्सोनेंट होता है ना, और कॉन्सोनेंट के बाद है आपका ये वोवल ई। मैंने आपको बताया था ना, ए के बाद कॉन्सोनेंट और कॉन्सोनेंट के बाद ई, तो आपका ए नॉर्मल बोला जाएगा। तो ये आपका बन गया केज। केज मीन्स पिंजरा। RACE, रेस, रेस मीन्स दौड़ना। यहां भी देखिए आपका ए अ के बाद आपका ये कॉन्सोनेंट और कॉन्सोनेंट के बाद ई, तो इसे हमने क्या पढ़ा? रेस। TAPE, टेप, टेप मीन्स फीता। अब लास्ट 5th ए की साउंड होती है ओ, जिसमें ओ का उच्चारण आता है। जैसे ALL, ओल, इसे हम ऐसे बोल सकते हैं ल, ओल। इसे ऐसे भी लिखा जा सकता है ये औरत वाला, और ला, जनरली हम यही लिखते हैं। मैं आपको बता दूं बच्चों, इसे हम पढ़ेंगे ओल। ओ की साउंड आई। ओल मीन्स सब या सभी। WOLL, वोल, ओल, वोल, वोल मीन्स दीवार। COLL, ओल, कोल, कोल मीन्स बुलाना। TOLL, ओल, टोल, टोल मीन्स लंबा। SMALL, ओल, स्मॉल, स्मॉल मीन्स छोटा। STALL, स्टॉल, स्टॉल मीन्स दुकान। ये बच्चों पर्टिकुलर दुकान नहीं होती जिसमें से जाके आप अपने टॉयज ले लेते, ये वो दुकान है जो दुकान के आगे हम छोटी छोटी आपने देखी होगी ना, टेबल लगी होती है और उसी पर लोग सामान बेचते हैं, उसे बोलते हैं हम स्टॉल। या आपके स्कूल में कई बार चिल्ड्रन डे होता है, उसमें जो आप लोग स्टॉल लगाते हो, ये वही स्टॉल है। ओके, तो बच्चों आई थिंक आपको प्रोनाउंसिएशन समझ में आ गई होंगे। अगर आपको कोई डाउट है तो आप अपने मम्मी पापा को बोलना, वो लोग मुझे कमेंट करेंगे, मैं आपके हर डाउट को क्लियर करूंगी। अगर बच्चों आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कर देना,
बच्चों मम्मी पापा को कह के मैडम की वीडियो लाइक करवा देना, ठीक है। हेल्दी रहना, घर पे रहना और बच्चों पढ़ते रहना, ठीक है। बाय।